फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, क्या आपको पता है कि मोनाक तितली की लगभग 12,000 आंखें होती हैं? फैक्ट नंबर 2। दोस्तों, फ्लाइंग फॉक्स नामक जानवर बिल्कुल भी लोमड़ी नहीं है। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों, क्या आपको पता है कि चूहे को गुदगुदी करने पर वे हंसते हैं? फैक्ट नंबर 4। दोस्तों, क्या आप जानते हैं बिल्लियां चीनी का स्वाद नहीं ले सकती? फैक्ट नंबर 5। दोस्तों, क्या आप जानते हैं व्हेल आधे दिमाग के साथ सोती है, इसलिए वे डूबती नहीं है।